हेलो फ्रेंड, स्मार्ट स्टडी विद एसआर के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। हम लाए हैं डेली करंट अफेयर्स। आज 4 दिसंबर है। आज से जो संबंधित क्वेश्चन होंगे हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। जिन फ्रेंड ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर ले। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, हाल ही में किस बुक को शक्ति भट्ट फर्स्ट बुक प्राइज मिला है? ए अर्ली इंडियंस, बी भारतीय लोग, सी कश्मीर का इतिहास, डी इनमें से कोई नहीं। आपको आंसर बता दें। आंसर ए अर्ली इंडियंस। इसके बारे में आपको जानकारी बता दें। अर्ली इंडियंस के लेखक टोनी जोसेफ हैं और यह बुक 2018 में प्रकाशित हुई थी। इस बुक को 12वां शक्ति भट्ट बुक प्राइज दिया गया है। आपको याद रखना इसके लेखक कौन है? टोनी जोसेफ। कब प्रकाशित हुई थी? 2018 में। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 2, हाल ही में मित्र शक्ति 7 युद्ध अभ्यास भारत और किस देश के बीच शुरू हुआ है? ए बांग्लादेश, बी श्रीलंका, सी इजराइल, डी जापान। आपको आंसर बता दें। आंसर बी श्रीलंका। इसके बारे में आपको जानकारी बता दें। इस युद्ध अभ्यास का उद्देश्य भारत और श्रीलंका की सेनाओं के बीच अंतर सक्रियता और परिचालन क्षमता को बढ़ाना है। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 3, हाल ही में पेंशन सप्ताह का उद्घाटन किसने किया है? ए संतोष गंगवार, बी रामनाथ कोविंद, सी अमित शाह, डी इनमें से कोई नहीं। आपको आंसर बता दें। आंसर ए संतोष गंगवार। क्वेश्चन नंबर 4, हाल ही में मैक्सिको में ग्वाडालाजरा अंतर्राष्ट्रीय बुक मेले में इंडियन पवेलियन का उद्घाटन किसने किया है? ए नरेंद्र मोदी, बी संजय धोत्रे, सी राजनाथ सिंह, डी पीयूष गोयल। आपको आंसर बता दें। आंसर बी संजय धोत्रे। इसके बारे में आपको जानकारी बता दें। केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री संजय धोत्रे ने मैक्सिको में ग्वाडालाजरा में अंतर्राष्ट्रीय पुस्तक मेले में इंडिया पवेलियन का उद्घाटन किया है। भारत इस पुस्तक मेले में विशिष्ट अतिथि राष्ट्र है। आपको याद रखना किसने किया है? संजय धोत्रे ने। कहाँ किया है? मैक्सिको में। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 5, हाल ही में 13वां दक्षिण एशियाई खेल कहाँ होंगे? ए भारत, बी चीन, सी नेपाल, डी बांग्लादेश। आपको आंसर बता दें। आंसर सी नेपाल। इसके बारे में आपको जानकारी बता दें। नेपाल के राष्ट्रपति विद्या देवी भंडारी ने काठमांडू के दशरथ रंगशाला में एक शानदार समारोह में खेलों का उद्घाटन किया है। 7 दक्षिण एशियाई देशों के 2700 से अधिक एथलेटिक ने मार्च पास्ट में भाग लिया है। आपको याद रखना है कहाँ होंगे ये? नेपाल में। उसका उद्घाटन किसने किया है? विद्या देवी भंडारी। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 6, हाल ही में विश्व एड्स दिवस कार्यक्रम का उद्घाटन किसने किया है? ए डॉक्टर हर्षवर्धन, बी रामनाथ कोविंद, सी विकास वर्मा, डी इनमें से कोई नहीं। आपको आंसर बता दें। आंसर ए डॉक्टर हर्षवर्धन। इनके बारे में आपको जानकारी बता दें। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने नाको द्वारा आयोजित विश्व एड्स दिवस का उद्घाटन किया है। नाको का पूर्ण रूप राष्ट्रीय एड्स नियंत्रण संगठन है। इसकी थीम कम्युनिटीज मेक द डिफरेंस है। आपको याद रखना है इसका उद्घाटन किसने किया है और इसकी थीम क्या है। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 7, हाल ही में कौन सा देश हज या प्रक्रिया को डिजिटल बनाने वाला पहला देश बन गया है? ए भारत, बी इजराइल, सी इंडोनेशिया, डी पाकिस्तान। आपको आंसर बता दें। आंसर ए भारत। क्वेश्चन नंबर 8, हाल ही में G20 की अध्यक्षता प्राप्त करने वाला पहला राष्ट्र बन गया है? ए सऊदी अरब, बी ईरान, सी इराक, डी इनमें से कोई नहीं। आपको आंसर बता दें। आंसर ए सऊदी अरब। आपको याद रखना G20 की अध्यक्षता प्राप्त करने वाला पहला राष्ट्र कौन बन गया? सऊदी अरब। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 9, हाल ही में आयोजित हुए आदि महोत्सव के अतिथि कौन थे? ए फग्गन सिंह कुलस्ते, बी राजनाथ सिंह, सी प्रकाश जावड़ेकर, डी रामनाथ कोविंद। आपको आंसर बता दें। आंसर ए फग्गन सिंह कुलस्ते। इनके बारे में आपको जानकारी बता दें। दिल्ली हाट में आयोजित राष्ट्रीय जनजातीय महोत्सव के 15वें दिन इस्पात राज्य मंत्री फग्गन सिंह कुलस्ते मुख्य अतिथि थे।
आपको याद रखना कौन से थे मुख्य अतिथि, फग्गन सिंह कुलस्ते थे। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 10, हाल ही में भारत की दीपिका कुमारी ने कौन सा पदक जीता है? ए स्वर्ण पदक, बी रजत पदक, सी कांस्य पदक, डी इनमें से कोई नहीं। आपको आंसर बता दें, आंसर ए स्वर्ण पदक। आपको याद रखना है दीपिका कुमारी ने कौन सा पदक जीता है? स्वर्ण पदक। थैंक यू फ्रेंड, लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम ऐसी करंट की वीडियो लाते रहेंगे। धन्यवाद।